हेलो दोस्तों, मैं शिव वर्मा और आज हम एचवीएसी सिस्टम में एयर कंडीशनर के कंप्रेसर के वीक होने का कारण और उसको पहचानने का तरीका बताएंगे। तो पहला है कि एसी इज मेकिंग ग्राउलिंग स्क्रीचिंग। एसी जो है हमारा गुर्राहट की आवाज़ करेगा या फटने की आवाज़ आएगा तो समझ लीजिएगा कि आपका कंप्रेसर वीक हो गया है। एसी क्लस्टरिंग की तरह आवाज़ करेगा, मतलब खड़खड़ाहट की तरह आवाज़ करेगा तो भी हमारा कंप्रेसर वीक हो गया है। दूसरा है कि एसी स्टार्ट होने में ज़्यादा समय लगेगा तो समझ लीजिएगा कि कंप्रेसर वीक हो गया है। एसी जो है कूल एयर फेंकना बंद कर देगा तो समझ लीजिएगा कि कंप्रेसर वीक हो गया है या ओल्ड हो गया है। सर्किट ब्रेकर प्रॉब्लम ज़्यादा होने लगेगा एयर कंडीशनर में तो समझ लीजिएगा कि कंप्रेसर पुराना हो गया है, वीक हो गया है। डिमिनिश्ड एयर फ्लो मतलब कि एयर फ्लो जो है कम होगा तो समझ लीजिएगा कि कंप्रेसर वीक हो गया है या पुराना हो गया है।